असल वरम्ला दोस्तों मैं हूं अब्दुल वाजिद और आप हैं मेरे YouTube चैनल वाजिद में तो दोस्तों बड़े अरसे के बाद वीडियो बनाने का मौका मिला है और इस वक्त तो खैर बिल्कुल ब्रीडिंग का सीजन ऑलमोस्ट ऑफ आल भी हो चुका है क्योंकि गर्मी बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है लेकिन हमारे पास भी कुछ है। देख रहे होंगे आप मेरे बैकग्राउंड के अंदर भी वगैरह लगे हुए हैं उसका रीजन ये है कि कुछ बर्ड्स ने अंडे दिए हुए थे कुछ बच्चे निकले हुए हैं तो मजबूरन उनको पालना है अब जैसे जैसे बच्चे बड़े होंगे तो उसके बाद हम बहुत चीज हटाते रहेंगे कुछ में से मैंने हटा भी दी है और कुछ के बच्चों को केजेस में छोड़ दिया उनके बहुत से हटा दिए ताकि वो पेरेंट के साथ रहें थोड़ा वो ग्रो करेंगे उसके बाद हम उनको तो यहाँ से हटा देंगे अच्छा दोस्तों सिलसिला ये है कि अभी ऑफ सीजन होता है तो हर ऑफ सीजन आने से पहले ही कुछ पहले से उसके रेट नीचे आना शुरू हो जाते हैं हर साल ही ऐसा होता है कभी बहुत ज्यादा नीचे आ जाते हैं कभी बहुत ज्यादा ऊपर चले जाते हैं ये जैसी जैसी डिमांड होती है वैसा ही होता है हमारे यहाँ वो ये था कि ये जो लवर्ड के ना प्राइस बहुत ज्यादा हाई हो चुके थे खूस पार बिलू से रिलेटेड जितने भी, भी मोटेशन थी ना जिसमें पैसा लिनो डेकिनो और क्रीमिनो बहुत ही हाई चल रहे थे शुरुआत में तो खैर ये क्रीमिनो लाख से भी ऊपर गया था होते होते लेकिन मालूम था कि प्राइस नीचे आने बिल्कुल आने धीरे बात है जब हम लोग पाल रहे हैं तो साथ में हम मार्केटिंग नहीं कर रहे सबसे बड़ी बात ये कि मार्केटिंग नहीं कर रहे हम वही चंद लोग हैं जो के मार्केटिंग कर रहे हैं वही लोग हैं जो पाल रहे हैं और फिर क्या होता है कि जब ब्रीड आती है तो भाई किसको बेचे मेरे पास तो मौजूद है मुझे तो बहुत अरसे जरूरत नहीं पड़ी कहीं से बाय करने की जरूरत पड़ती भी है तो मैं थोड़ा होल्ड करता हूँ इंतजार करता हूँ अपने पास से कुछ ना कुछ, कुछ निकालिए आपस में अरब कर देता हूँ तो जो लोग ब्रीड लेकर आ गए वो कहाँ जाए जो मुझसे खरीद के लेके हैं वो कहाँ जाए उसका रीजन ये होता है कि हम जितने भी बिजनेस करते हैं भाई उनकी मार्केटिंग करते हैं लेकिन यहाँ पर मार्केटिंग के लिए क्या है कोई भी मार्केटिंग नहीं कर रहा अगर हम देखे जाए तो चंद एक चैनल है जो कि लालू खेत मार्केट के यूट्यूबर्स है उनको इससे मतलब नहीं होता कि मेरी मार्केटिंग कैसी हो रही है मतलब बर्स जो लव है मैं उसके हवाले से क्या टैगलाइन दे रहा हूँ क्या सामने लगा रहा हूँ मैं बोल रहा हूँ बढ़ गया बर्बाद हो गया फलाना हो गया इसका क्या इंप्रेशन लोगों के जाने जा रहा है उससे उनकी कोई परवाह नहीं होती उनको तो सिर्फ व्यूज चाहिए वो आज अगर लंबर्स वगैरह या दीगर बर्स खत्म हो जाएंगे वो कुछ और मार्केटिंग कर रहे होंगे हो सकता है कपाड़े बाजार में पहुंच जाए या खाने पीने की दुकानों पर पहुंच जाए तो नया यूट्यूब चैनल चलाना है तो दोस्तों सिलसिला ये होता है कि हमने अगर बर्ड्स तो ये हमारा बिजनेस है आपका भी बिजनेस है इसकी मिसाल ऐसे ले कि एक का बिजनेस होता है जब गारमेंट्स का बिजनेस अपने घर में पसीना बहुत आ रहा है क्योंकि मैंने पंखा बंद किया पंखे की शोर की वजह से सही से बात नहीं कर पा रहा था बहरहाल तो अभी खैर वीडियो बना लेते हैं फिर उसके बाद तो खैर पंखा खोल ही लेना तो मैं ये बता रहा था आपको तो जब हम गार्मेंट का बिजनेस शुरू करते हैं गारमेंट के बिजनेस में आप देखते हैं कि इसमें भी एक सीजन आता है खासतौर पर रमजान मुबारक या कोई भी ऐसे त्यौहार आते हैं चाहे है वो किसी नॉन मुस्लिम के आए या मुस्लिम के आए उस दौरान बहुत ज्यादा आप देखते हैं कि लोगों की परचेजिंग बढ़ जाती है लोग खरीदारी शुरू करते हैं और उसके बाद जो दुकानों पर मौजूद चाहे वहाड़े तो की चीजें हो सब बिकने शुरू हो जाती है लेकिन उसके बाद क्या होता है उसके बाद तो सीजन ऑफ हो जाता है फिर तो इक्का चीजें बिक्री होती है तो वो पूरा सीजन जब तक तो सीजन नहीं आता वो क्या करते हैं बंद कर देते हैं कारोबार खत्म करके चले जाते हैं हालांकि वो पैंट वो शर्ट वो कपड़े तो अंडे बच्चे भी नहीं दे रहे जबकि वो खा जरूर है कैसे खा रहे हैं जो लेबर आपने रखी हुई उसका एक्सपेंस बिजली का खर्चा दुकान का खर्चा आपके अपने घर का खर्चा कितना सारे एक्सपेंसिज है जो कि वो पड़ी हुई मौजूद है वहीं की वहीं है आपने तो लेकर रख लीजिए खरीद के अपनी खरीदार भी नहीं है तो क्या करेंगे क्या खत्म कर देंगे सारे बिजनेस ऐसा नहीं होता भाई एक आप पहन लेकर आते हैं मिसाल लेने की पेन नॉर्मल छोटी हल्की फुल्की सी कोई बहुत ज्यादा ब्रांडेड की बात नहीं कर करो तो वो भी हजार बारह सौ पंद्रह सौ रुपये रखी होती है और कितना प्रॉफिट मिल जाता है उसमें अगर वो दो हजार की पांच सौ रुपए यहाँ पर आप लव वर्ड पालते हैं एल्बिनो पालते हैं यार अगर एल्बिनो बीनो अगर आपका एक्सपेंस लेने के बाद भी अगर पाँच हजार रुपए ऊपर देकर जा रहा है तो ये मिसाल है तो आप असल में हमने सोचा हुआ क्या है कि हमारा जो पहले दिनों के रेट है ना भाई तीस तीस हजार रुपए वही बिकना चाहिए उसको प्रॉफिट देते हैं अगर वो दस हजार पे आ रहा है तो नुकसान हो गया बर्बाद हो गया पार ब्लू तो अगर देखा जाए ना फिशर जैसी नसल है वो देखने में तो फिशर जैसी है ना सिर्फ कलर थोड़ा सा फर्क है तो ब्रीड तो उतनी ही ज्यादा आ रही है जितनी फिशर की आ रही है पार ब्लू की जितनी आ रही है तो भाई पार ब्लू में भी रेट नीचे आने तो अगर आ रहे हैं बिक रहा है तो बेचो ना उसको आपने क्या चाहिए कि अगर आपकी एक चीज आसानी से सेल हो रही है कम रेट में हो रही है तो आप क्वांटिटी बना ले अपने पास आपको वहीं से नुकसान के बारे में जाना नुकसान तो होना ही नहीं है, तो है आपके एक्सपेंस और बल्कि प्रॉफिट में थोड़ा सा ये कमी आ सकती है जो आपने बिल्कुल अंदर प्रॉफिट एक लगा के रखा हुआ था मैं समझता तो, हूँ फ्रिज से तो बहुत ही ज्यादा बेहतर है और जावा से भी बेहतर है जावा में क्या है आप देखें जावा की कितनी मोटेशन है वाइट कलर है ब्लैक कलर है कॉर्न कलर है बस ये पिंक चार कलर है सिल्वर कलर है इसी में घूम रहे हैं उन्हीं की ऑपर हो जाती है लाल नाक हो जाती है एलम हो जाती है बलाना स्ट्रीट पेस्टल इस तरह से बिगड़ी है लेकिन कलर सेम निकल रहे तो क्या हो जाएगा इतनी बड़ी क्वांटिटी में जाऊ मार्केट में आना शुरू हो गया क्या हो रहा है वही फोन ऐसा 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 आसा नीचे गिरने रेट टू फोन फोन ही निकल निकालना है कोई मोडेशन नहीं मिल सकी पार्क ब्लू लवबर्स में क्या है इसमें तो बहुत कलर है बहुत सारी मोडेशन है देखने का भी दिल चाहता है मजा आता है खूबसूरती है इनकी एक्टिविटी में भी मजा आता है तो सबसे बड़ा मसला यह है कि जिन लोगों को इसको देखने में खुशी महसूस होती है तो उनको फिर ब्रीडर बनाए ना ब्रिटेन कैसे बनेंगे आप इस तरह की वीडियो बनाए उनको प्रमोट करें सिखाएं लोगों को जितना आपको काम आता है रमबर कैसे रखा जाता है लमबर के बॉक्सेस लगाना उनको नेस्टिंग करना उनको फीड किस तरह की देनी चाहिए सबसे पहले अपने घर से वाली फीड निकाल लें जो लोग बड़े बड़े ने बड़े बड़े से डब्बे दिखाए थे इंपोर्टेड ये फलानी वाली फीड ले लें निम्न वाली ले लें विटामिन ये भाई इतनी जरूरत नहीं होती है इसी वजह से तो वो एक्सपेंट बढ़ जाता है सीधी सी सब्जियां पालक लूसन और दीघा सब्जियां जो घर में आती है वो उनको डाल दिया करें और बहाने में भी सिर्फ वो सिर्फ आप ले लें गई ले लें बाजरा ले लें ले, मोटी का अंगी ले, ले और सनफ्लावर सीड ले लें ये करने के लिए तो के लिए खुश बिल्कुल तो जाता है उसके अलावा आप सिर्फ सब्जियां रखें बल्कि जो हम उत्तर शुत्तर जो गाय भैंसों को डालते हैं वो भी लाग डाला करें धोध उ साफ सुथरा करके जरूर डालें उसे करने के बाद आप देखिएगा ग्रीड भी अच्छी आएगी हेल्थ भी अच्छी रहेगी कलर भी अच्छा रहेगा सब काम होते रहेंगे भाई वो निकल जाए वो बड़े बड़े जब्बे वो प्रोमोट प्रमोशन के लिए जो उन्होंने दिखाए थे तो आगे हो सकता है उनको एडवर्टाइजमेंट के उसके पैसे मिलते हो उस तरफ न जाए लोगों को सिखाएं आसानी की तरफ लेकर आए लवबर्ग छोटो तो थो, छोटे बच्चे जो कि पिंच पालते थे उनको बर्ड किसकी तरफ लेकर आए लवबर्ड की जाने सस्ता हुई है ना तो फिशर दिलाते उनको लोटिनो दिला दिलाते लोटिनो वाले आ, पार ब्लू पाले पार ब्लू पाले, पाले वाले जो है अपना एल्बिनो ब्लैक आई रखना है एलविनो ब्लैक आई वाले एल्बिनो रेड आई सर आगे बढ़ते रहेंगे तो जैसे जैसे आप प्रमोट करेंगे जिसके पास जितना बड़ा सेटअप है वो अपना सेटअप दिखाए लोगों को दिखाई से मुझे क्या फायदा हो रहा है आप सिर्फ वैसे बैठ जाए चैनल के आगे अपने कैमरे के आगे और निगेटिव मार्केटिंग करते रहे कि यार हमें तो नवीन शेख ने फंसवा दिया उसने बोला था लगभग तो उसने बोला था ये वाली मोटेशन रख लो इसमें बड़ा फायदा है और उसने बोला था आउटलाइन रख लो ऑफलाइन जाकर अरे भाई आपने वैसे कितने फायदे उठा लिए यहाँ पर आज तक लेते हुए कोई सा भी कारोबार करा दो आपने बर्बादी ही करना है पहले पीसीओ चलता था वो बर्बाद हो गया तो उसके क्या मतलब मर गए पीसीओ चलाते भाई उन्होंने अपना अल्टरनेट डाला इसी तरह से जो बिरयानी हो गई तो लोगों ने खाना छोड़ दिया नहीं भाई थे या फिर अपनी मार्केटिंग अच्छी से नहीं कर पा रहे थे तो अपनी वही बात नहीं मार्केटिंग के बारे में किसी भी तोह नहीं बिल्कुल भी नहीं हम समझते व्हाट्सएप के ऊपर डाल दो मार्केटिंग हो गई अरे भाई व्हाट्सएपर तो भेजिए बैठे पढ़ाइए बैठे थे आप इधर एक डालो फौरन आ जाते अपना

ये आपको एडवर्टाइजमेंट करते हैं पत्नी किस के बर्ड लेकर एडवर्टाइजमेंट करते हैं चार हजार के ले लो पांच हजार के ले लो और आप लालच में आके इनको पैसे भी भिजवा देते होते हैं यार दे तो, तो बर्ड तो को चेक करने का तरीका तो सीखो बर्ड होता क्या है लव बर्ड के अंदर आप देखे टुली जिसे कहते हैं आम कॉमन जबान में जो कि छोटे सर क्या पत्नी चौच का छोटे घर वाला पाव मुड़े हुए आंखों में मसला देकर बहुत सारे मसाए फ्लाइंग नॉन uh, अपना फर्टिलिटी उसके अंदर नहीं है ये सारी चीजें उनको जांच पड़ताल करो आपको तो पता लगेगा कि अच्छी क्वालिटी और बुरी क्वालिटी में क्या फर्क है मैं अगर आठ हजार या चार हजार या पांच हजार छह हजार जो भी है सस्ते में दूंगा तो मुझे पता होगा मैं क्या चीज बेच रहा हूँ मुझे मालूम होगा यार क्या चीज मेरे पास पड़ी हुई फंसी हुई है मुसीबतें साले को निकालो कोई फायदा नहीं है सस्ते में भेज दो तो भाई सिलसिला यही होता है कि जब कोई बंदा सस्ते में बेच रहा होगा सबसे पहले वो कचरा निकालने की कोशिश करता है कचरा निकल जाता है फिर देखता है फिर अच्छी क्वालिटी की गाने पाए या तो फिर जब आप लेने आते हो तो दोनों दिखा देते हैं भाई ये देखो छह हजार वाला ये है ना दस हजार वाला ही तो भाई क्वालिटी लोगों ने बनाई जितने भी बड़े ब्रीडर नजरा देना मैं अपने आप को नहीं कह रहा मैं तो फिर बिल्कुल अदनाशा हूँ जो तो बड़े ब्रीडर जिनके पास लगे हुए बड़े बड़े सेटअप कोई परेशान नहीं है इतने सारे रखने के बाद भी परेशान नहीं है मैंने देखा लोगों को सुकून में बैठे हुए परेशान हुए कौन है व्हाट्सएप पे बैठा हुआ ना जिन्होंने दो जोड़े लिए थे तो वो भी लग रहे जोड़े वो परेशान बैठा हुआ परेशान क्यों बैठा हुआ उसने किसी से सुन दिया था यार क्रिमिनो लगा लो बीस हजार चालीस हजार रुपए का जोड़ा आराम से साल में चार बच्चे पांच बच्चे आठ बच्चे निकालेगा और से माख रुपए हो हो जाएंगे हो जाएंगे सीधे आ ये वो हो वो परेशान बैठा तो लालच में रहोगे किसी कहने पर लगाओगे तो इसी तरह परेशान हो गए इसको हॉबी के साथ साथ इसको सीखो कि भाई थोड़ा सा सीख के लो कि इस तरह से इसको रखा जाता है वो जब आपके पास बिगड़ आ जाए तो ये कोशिश ना करो कि बहुत महंगी बिके बस ये देखो यार सही है मेरे में, मेरे एवरेज में मार्जिन में या जो भी है मेरे हिसाब में आ रहा है निकाल दो आप निकालोगे तो फिर दूसरी ब्रीड की तरफ तो जानब जाओगे ना अब आप बोलोगे नहीं यार ही चार बच्चे निकले थे मैं तो पूरा साल लगा दूंगा तो लेकिन बेचने में ने, ने के ही अब तो फिर तो बैठे ही रहोगे फिर लोगों से बोलोगे तो बिकता नहीं बिकता क्यों नहीं भाई जब तू रेट इतना ज्यादा लगा रहे हैं ये तुम्हारी कोई टेक्नोलॉजी तो है नहीं ये तो आपने घर में बैठे अल्लाह ताला खुद ही मतलब इनसे अंडे दिलवा खुद ही बेचारे अपना रिविक का इंतजाम भी कर रहे हैं आपको तो भी खिला रहे हैं अपने दाने का भी इंतजाम कर रहे हैं खुद ही यहाँ पर बैठे बैठा आपको तो आपने करना क्या है बल्कि आपने तो आगे इनको देख के खुश होना है थोड़ा तो बहुत सफाई करनी होती है बस तो दाना पानी डाल दें तो दाना पानी के पैसे भी इन्हीं से निकल रहे हैं ना आपको तो मेरे भाई थोड़ी सी जरा पॉजिटिव सोच लेके चलो हम जैसे यूट्यूबर्स के ऊपर ना जाओ कि यार कौन सी चीज नीचे चलेगी आप कौन सी पालनी चाहिए आपको तो कोई डायमंड भी ला दो तो मैं कहते हैं बर्बाद कर दोगे अगर यार अगर ये सोच रखोगे तो अपनी ये लमगट वाली ऐसा नहीं रखो लगभग है ये बसों से चलते जा रहे हैं है। जब हमारे तो अब तो बाल भी कलर करने पड़ते हैं सफेद हो गए जिस वक्त छोटे थे ना उस वक्त लगभग देख रहे थे चालीस चालीस हजार होती थी ढूंढने से नहीं मिलता था कभी देखने को भी मिलता था उसके बाद भी नीचे आया था तेरह हजार रुपए पर भी आ गया था जो शायद लोगों को पता हो जिन्होंने पाले थे फिर दोबारा बढ़ गया तीस पैंतीस हजार रूपये पहुंच गया यहाँ तक कि कुछ ब्रीडर अगर आपने तो सत्तर सत्तर हजार रूपये के भी बेचे हैं ब्रीडर पे आप तो फिर नीचे आए तो भाई चलता रहेगा अपडाउन अपडाउन होता रहेगा बरसाती महीने किसमें से बात करेंगे फिर दोबारा से भी पालने वाले फिर एक बढ़ जाता है तो लेकिन अब ऐसा नहीं करो जरूरी आ चुके ना मैं माजप के साथ यार बहुत सारे गुस्से में उनकी सीधी बातें कर रहा हूँ तो अपने आप को भी कह रहा हूँ मैं सिर्फ आप ही को नहीं कह रहा यार सारी बातें हम भी बरसाती महिला तो यार एक दूसरे को सिखाना चाहिए ना इस प्रमोशन कर रहा हो इसकी इसकी सानी देख लेकर आओ कि भाई अभी तेज तो खरीदारी का एक दाना मिल जाता मिल जाता नहीं मिल रहा था यार या। तो खुद ही बताए अपने ईमान से बताइए चार साढ़े चार पांच हजार था मैं अच्छे रेट बता रहा हूँ बल्कि शायद इससे भी करने मिल जाता हूँ मैं लेकिन अच्छी क्वालिटी बर्ड की बात कर रहा हूँ मैं वो आगे की बात करता लेके ढूंढ देता हूँ अच्छी क्वालिटी का जो बर्ड है ना वो चार पांच हजार रुपए में मिल जाता है एक दाना समझो सात आठ हजार रुपये का तैयार हो गया पार ब्लू का यार चलो आप बच्चे निकाल ले इसके निकलवाते हो तो आपको पता है पार ब्लू दो किस्म के बच्चे निकालता है वो अपना ब्लू फिशरी भी निकालता है और पार ब्लू भी निकालता है ब्लू फिशरी में जो सारी ब्लू वन वोटेशन है वो सबकी बात कर रहा हूँ मैं स्प्लिट इन है तो किन बिनो भी आ जाएगा भाई डिनो भी आ जाता है और अपना दीगर इसमें से निकल आता है अगर आप पाँच पांच हजार रुपये में भी जो बेचे तो यार आपको नुकसान हो रहा है पांच हजार रुपये में छोटी रकम है मैंने तो उसकी मिसाल उससे दी थी ना आपकी गारमेंट से आप किसी भी बिजनेस से लेने के लाकर बेचने पे या तो अगर आप रुपए किसी आइटम को रख रह रहे होते ना तो वो लाखों रुपए का आइटम होता है। या आठ हजार रुपए के आइटम पे आपको तो अगर दस हजार रुपए मिल जाते हैं पांच हजार रुपये मिल जाते हैं है, क्या बुरा है तो मेरे भाई इस तरह सोचो पॉजिटिव सोच रखो अपनी बहुत अच्छा है ये तो जावा शावा तो इसके बराबर आई भी नहीं है जावा की मोटेशन वो है वो इसके बराबर नहीं पहुंचेगी रीजन ये कि उसमें एक ही कलर घूम रहे हैं वही कलर घूमते है आप क्या करोगे उसका पेस्टल बनाओगे उसका स्प्लिट बनाओगे घुमा के फिर बॉर्म निकाल लोगे क्या करोगे बस इसमें कलर से कलर निकलते हैं मजा आता है आपको तो दिलचस्पी पैदा होती है लोगों को तो भी दिलचस्पी पैदा होती है भाव तो इस इसमें कोई नुकसान नहीं आता फिशर जो है ना यार फिशर जो है चौदह सौ पंद्रह सौ पट्टे का जोड़ा बिगड़ा है फिशर कितनी ब्रीड करता है सबको मालूम है मैं तो कह रहा हूँ शिम जाओ नहीं की तरफ भी जाओ अब तो वो वक्त आ गया मोटेशन ही डायरेक्ट लगा सकते हो यार क्रीम इनो लगा लो पार लगा लो पैसा इनो लगा लो गैसो लगा लो सबसे बड़ा तो एल्गिनो एलगिनो सो बहुत पसंद किया जाता है लोगों को अच्छा लगता है रेट नो डाउट कम रीजन तो ये ना कितने सारे लोगों ने पाला था प्रमोशन किसी ने की नहीं मार्केटिंग किसी ने की आप तो देखें। नहीं वही लोग पिछले देखे हैं नए लोगों को लेकर नहीं आ रहे मार्केट में बल्कि और निवेश मार्केटिंग कर दीजिए आ रही तो बर्बाद हो गया अब जो खरीदने भी आ रहा था वो रुजिया रुझा भाई ये तो जो पहले पाले हुए थे वही लोग हैं अरे यार ऐसा कुछ भी नहीं है आप बताओ आपको तो ये खरीदारी का वक्त है अभी आप देखिएगा जिन लोगों ने, ने रोक के रखे हुए पट्टे अभी अगस्त तक उनके पट्टे तकरीबन तो जवान हो जाएंगे फिर क्या होगा जिन लोगों ने दोबारा से भीड़ करानी है पैर अपने पूरे कंप्लीट करने रहे हैं फिर ढूंढते फिरे होंगे यार किसी से मेल चाहिए किसी से फीमेल चाहिए वही आपके अच्छे रेट में बिक रहे होंगे ये मैं देख चुका हूँ पहली दफा भी ये सिलसिला यार बहुत अच्छे से मैं पालता वा रहा हूँ मैंने देखा इस चीज से ये मार्केटिंग ना होते हुए भी ये इस तरह से चल रहा था मामले तो बहरहाल आप लोग कोशिश करें और इस जाने बाहर मार्केटिंग जाने जरूर है यार चैनल बनाओ आपको ये समझ में आ रहा चैनल बनाना नहीं आता आपको मार्केटिंग नहीं आती भाई भाई उसके बुलाओ तो यूट्यूब और बहुत सारे जो आगे मार्केटिंग कर देते हैं ओवरोड करके थोड़े बहुत पैसे दे दिला के उनसे मार्केटिंग कराओ उनको बताओ भाई अपनी मर्जी की मार्केटिंग नहीं करती मेरी मर्जी की मार्केटिंग करनी है इसको हॉबी को प्रमोट करना है और उसको जो मैं बताना चाह रहा हूँ वो चीज बतानी है आपने ये नहीं बताना कि यार आपने इतना महंगा लगाया था और इतना सस्ता हो गया सब में होता है यार सब में होता है ऐसा महंगे लगाए तो सस्ता लोग तो बड़ी बड़ी बिल्डिंग है अक्सर क्या होता है कि वो जो पोर्सन का सिलसिला चल रहा था उसमें रेट नीचे आ गए थे तो होते हैं यार अपडाउन अपडाउन चलती रहती है बाहर आपका माल जा रहे थे दुबई सुबह जा रहा था दुबई में पानी भर गया जगह जगह तो वो पहले अपने मुल्क को देखेंगे और आपसे फोटो टोटे तो यार, यार ये सिलसिला चलता रहता है ये गाय भैसे बकरियां शकरियां ये सारी देखो सीजन में चल रही थी लेकिन अल्लाह ताला बरकत दे रहा होता है मामला चलता रहता है क्या करता हूँ उसके अलावा इतनी क्वांटिटी में जितनी बकरेदे बिकती हैं बिकती है इतनी क्वांटिटी में नहीं बिकती नहीं क्या हुआ फिर भी लोग पालते रहते हैं साल अस्त भी कारोबार करते रहते हैं तो आप भी ये कारोबार कर रहे हो अच्छा खाते घर बैठे आपको तो पैसे मिल रहे ना ऐसा तो नहीं है लगभग भाई फ्री में जा रहा है एल बी में फ्री में जा रहा है पांच हजार का दोराज लग गया आराम से दस हजार आठ हजार का भी अगर चाहो ना मैं तो पैतालीस से ऊपर का है लेकिन मैं बता रहा हूँ दस हजार का चलो डोरा लगा दो एल बी में तो भी फायदा ही आपका नुकसान नहीं है फ्री में फिर भी आपका अट्ठारह उन्नीस हजार रुपए का पेयर बिक रहा है और क्या ना आप ब्लूटूथ बनाओ ब्लूटूथ के बाद तो आपको तो पता है सारे क्रीम निकलने पार ब्लू में ब्लू बनाओ अगर ब्लू टू बनाए गए तो सारे पार्बुल तो वर्किंग से पहले ही रोना धोना उसके बाद तो भाई ये बिजनेस चलने वाला तो नहीं है वो ही लोग चलाएंगे तो पहले भी सफर करते थे नगते थे फिर उसके बाद क्या होता था कि वो जब सब निकल जाते थे हमारी जगह से बरसाती मही तक फिर वो रेट बढ़ते थे वो लोग मजे से फायदे उठाते थे मैं खुद अपने अड़ोस पड़ोस के लोगों को जानता हूँ जब मैंने थोड़ा होल्ड कर दिया था इस बिजनेस की जाने से जॉब की तरफ ज्यादा टाइम लगाने लगा था लेकिन वो लोग पालते रहे पालते रहे पालते रहे फिर पाल देखा कि बिजनेस अब कर गया उन्होंने कमाया क्योंकि उनके पास तो मौजूद थी मोडेशन सारी की सारी हमने बाद में ला दोबारा से डालना शुरू करी सारी उसकी स्प्रीड बनाए स्प्रीड बना के दूसरी जाने पाए तो पता लगा रेट नीचे आएंगे लेकिन मैंने एक जरूर काम करा यार रेट नीचे आने के साथ साथ मैं भी अपने रेट नीचे लेकर आया रुक के एक जगह बैठा नहीं रहा तो आज की वीडियो बनाने का दोस्तों माध्यम के साथ कुछ कल फैलाने और किसी भी बातें कहते हैं भाई नाराज नहीं होना यार मैं आता हूँ सब तो लोगों से आप मेरे भाई हो मकसद ये था थोड़ा सा जोर से लाना था हम तो लोगों तो के भाई निगेटिव मार्केटिंग हो रही है मुसलसल आप खुद तो अपनी मार्केटिंग करो व्हाट्सएप को तो छोड़ दो व्हाट्सएप में समझता हूँ सबसे बेकार जरिया है यार अपने बस बेचने का सबसे कचरा है वहां तो सिर्फ वो सिर्फ आप ना मस्करागिरी करें तफरीबाजी करें जॉब डालें बस और किसी काम करिए फेसबुक फिर भी बेहतर है रीजन ये फेसबुक का फेसबुक पर बोलो भी मौजूद है जिनको व्हाट्सएप ग्रुप का नहीं पता या वो ज्वाइन नहीं करेंगे तो फेसबुक की मार्केट थोड़ी बड़ी है लेकिन मार्केटिंग चैनल बनाए चैनल के थ्रू अपने बर्ड देखें और मैं भी अपना नंबर शेयर करा रहा कराना जिसको मेरे बर्ड की जरूरत हो तो वो रहा कर सकता है मेरे पास कुछ पट्टे बड़े हो चुके हैं तो खेल को ही मौजूद है मैं अभी मैं आपको दिखाता हूँ बर्ड की वीडियो मैंने बनाई ज्यादा मैंने बकवास कर डाली है नंबर नोट कर लिया मेरे दोस्त के पेज यहाँ पर मौजूद होते हैं जो कि बर्ड की सेल प्रस में हेल्प करते हैं औरंगजेब नाम है नंबर है जीरो ट्रिपल थ्री थ्री वन फाइव वन फोर जीरो फाइव दोबारा रिपीट कर रहा हूँ जीरो ट्रिपल थ्री थ्री वन फाइव वन फोर जीरो फाइव अच्छा दोस्तों में आप तो बर्फ की जाने की हमला करता हूँ आपको बर्फ की वीडियोज दिखाता हूँ और दिखाता हूँ किसने अंगे जुए बच्चे जो निकले गए मेरे पास और किस तरह से मामला यहाँ के चल रहा है भाई कोई बात बुरी लगी हुई तो माफ चाहता हूँ इन श्रे इस तरह की वीडियो बनाते रहेंगे अच्छा एक चीज हाँ बजाना भूलिया है जो मैंने शुरू में आपसे कहना चाहिए थी भाई चैनल को सब्सक्राइब करो आप देखते हो ना वीडियो तो सब्सक्राइब करो इसको शेयर करो ऑरिजन ये कि आप अगर मार्केटिंग नहीं कर पा रहे तो, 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 तो मैं तो कर रहा हूँ ना कोशिश कम अज कम आपके लिए मैं काम कर रहा हूँ जब आप बना लो चैनल तो आपकी वीडियो भी आगे इसी तरह बढ़ाएंगे तो भाई अगर आप अगर, अगर नहीं बना पा रहे तो किसी और के चैनल को आगे बढ़ा लो कम कब आपका भी फायदा होना है इस जाने जाने के लिए तो मेरे भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लिया क्या इसमें कोई पैसा नहीं लगते लाइक कर ले शेयर कर ले और भी आप देख ले जितने कोई पैसा नहीं मिल रहे सिर्फ और सिर्फ इसी बर्ड्स की मार्केटिंग के लिए सारा काम कर रहा है मेरी अलमदुल्ल्या जॉब चल रही है और ये पार्ट टाइम है मेरा सिलसिला चल रहा है और लेकिन ये भी मेरा शौक भी है बहुत अच्छे लगते हैं यार ये बर्फ बड़ा टाइम इनके साथ स्पेंड करते हैं और अच्छा वक्त गुजरता है बेहाल वीडियो का इंतजाम करता हूँ दूसरी वीडियो में या फिर इसी वीडियो में कंटिन्यू करूंगा बल्कि सोचा इसी वीडियो में कंटिन्यू कर लंबी वीडियो वैसे तो खराब लंबी वीडियो देखना पसंद नहीं करते स्किप करके आगे बढ़ जाते हैं फिर भी मैं आपको दिखाता हूँ बर्ड्स की जो भी प्रोग्रेस चल रही है

तो बड़ा अच्छा मौसम हो गया अंदर का यहाँ का अच्छा इसको देखते हैं अभी इसमें निकाले नहीं निकाले थे क्योंकि आगे पीछे दिखे दिखे हो गए ना मुझे कुछ सही से सह याद नहीं पागा रोशनी ऑन होने के माशा एक दो तीन चार चार एल के बच्चे अलहमदुल्ला निकले हुए माशा अच्छी ब्रीड आ रही है और दिखाते हैं आपको नीचे क्या है ये तो फिर बच्चे निकले हुए इसको भी छोड़ देते

ये देखिए देखिये की माती इसका मैंने कई मेल से इसका प्यारा कर दिया माशा सबके साथ ही ब्रीड कर लेती हूँ अभी इसमें अंडे देना शुरू कर दिए हैं जल्दी जल्दी वीडियो बना रहा है यार आपका वक्त गाय नहीं कहीं पहले आपका बहुत टाइम लाया हो गया आगे बढ़ते हैं दोबारा मैं आपसे एक और बात कह रहा हूँ कि भाई चैनल बनाओ चैनल बनाओ जब तक चैनल नहीं बनाओगे ना मार्केटिंग नहीं करोगे तो ऐसे ही मामला चलता रहेगा

रेड़ रेड़ आई आई है अच्छा, वो पीछे है इसमें है वो तीन इसमें एक दो इसके तो अंदर अच्छा लेकिन में तो सारे पारब्लू निकले थे पारब्लू और वो ब्लू फिचड़िया निकली थी जबकि ब्लू फिचड़ी की ना अच्छा इस दफा मैंने इसका पेयर कर दिया है इसका एल्बिनो के साथ तो फिर इसने रेडा ही निकाल लिया सही एल्बिनो का पेयर है इसने भी माशाल्लाह वे दे दिए इसका भी दूसरा तीसरा मेल चेंज कर चुका हूं मैं अच्छा भाई इसने यहां पर एल्बिनो का है ये देखिए इसने एक बच्चा निकाला है और इससे नीचे फिशर फिशर में चार बच्चे एल्बिनो के पाले हैं ये देखिए देख रहे फिशर ने चार बच्चे पाले हैं जिन्होंने इससे पहले सिर्फ पोस्टिंग करवा रहा हूं और क्या है भाई यहां पर क्या है अच्छा ये अभी मैस्टिंग वेस्टिंग भी करें इससे ऊपर ये तो खैर अभी छोटा जो इससे ऊपर ये पैसा ले लो और इसके बच्चे निकले हुए तो अभी तो खैर ये बच्चे पाल रहे है इधर आ जाने ये भी अभी पटो का पेड़ लगाया था तो कुछ सिलसिला नहीं है इससे नीचे दिखाता तो हूँ मैं आपको पेस्टलिनो क्या यार ये पेस्टलिनो ये पेस्टलिनो और इसके साथ लगा हुआ है ब्लू फिशरी बच्चे इसके नहीं है भाई किसी और का बच्चा है इनसे मैंने पोस्टिंग करवाई है इसके नीचे इसके नीचे पार और ये देखिए इन्होंने बच्चे ये प्लगिंग कर रहे हैं बहुत ज्यादा है सबक बहरहाल कोई मसला नहीं है बच्चे बाहर आ जाते हैं सुबह सही जाते हैं तो बच्चे एक तो आदि लेवल के बाहर ये मेरे पास क्रिमिनो भी निकाले हैं क्रिमिनो भी निकाल दी भाई पैर तो अच्छा पैर आगे चलते हैं यहाँ क्या चल रहा है भाई एक दफा ये। ये नया फेयर बनाया फीमेल है और ब्लू टूथ का मेल है असल में ब्लू टूथ निकालने थे यार कुछ ब्लूटूथ जमा करने थे तो इससे नहीं कराए तो एक बच्चा आया भाई ये बच्चा इसका नहीं है, बच्चा है किसी और क्या है मैंने अंदर रख दिया था बाकी चारों पटाए जाने तो इनशाला इसके बच्चे बच्चे जो है ब्लू टूथ निकालने क्योंकि ब्लूटूथ लगा हुआ है और क्या है मेरे भाई इस साइड पर और यहाँ पर ये भी अंडे दे दिए एलबिनो का प्यारे अंडे दे दिए और मजीद अंडे दे रहा है ये बच्चों का प्यारे पेस्टलिनो एलबिनो रेड आई इसके अलावा पॉसिबल ब्लू टू वाले एलबिनो रेड आई का प्यारे इसके नीचे बच्चे निकले ये रहे ये देखिए तो दोस्तों अच्छी खासी ब्रीड आई है अभी भी और कुछ महंगे बच्चे लेकर बैठे हुए हैं और यहाँ पर यह कि हम पंखा वंखा चला देते हैं फिर वेंटिलेशन भी अच्छी है तो अगर ब्रीड भी तो कोई इश्यू नहीं है मार्गिन का विटामिन वगैरह का ख्याल रख रहे हैं सब्जियां ज्यादा से ज्यादा इनको देते हैं क्योंकि तो सब्जियां जो है बहुत पसंद करते हैं सब्जियों से तो मुख्त विटामिन मिनरल्स वगैरह मिल जाते हैं पानी को फिर में वाटर ही देते हैं उसके अलावा दवाई वगैरह कोई खुजूल में नहीं चलाता कि एंटीबायोटिक चला। और दीगर है कि सारी एक अच्छी बड़ी थी मेरे पास। थी। उसी से सारे पैर पेर करके मैंने ये पैरिंग करती है दिन्णा, दिन्णा जो भी है वो बनाए और अलहमदिल्ला अच्छी ब्रीड आ रही है आप लोगों से फिर मेरी एक दरख्वास्त है आप वीडियो को को तो लाइक करें करें सब्सक्राइब चैनल तो आप अगर अपने चैनल नहीं बना सकते मेरी तरह जो यूट्यूबर्स हैं उनको शेयर कर दिया करें ताकि कम अज कम जो नए देखने वाले हैं भाई तो उन तक तो ये पहुंचना शुरू हो जाए वीडियो आपके जो बर्ड्स वाले हैं वो हमारे थ्रू ही कम अज कम उनकी प्रमोशन हो जाए आपके जो बर्ड्स हैं आप अगर वीडियो नहीं बना सकते आप हमें भेजें हम आपकी वीडियो दिखा देंगे अपने चैनल के ऊपर तो किसी जरिए से भी आप मार्केटिंग तो करें मार्केटिंग नहीं करेंगे तो भाई फिर तो यही होगा कि दूसरे तो यूट्यूबर्स अपने वीडियो चलाने के लिए सब्सक्राइबर लाने के लिए मार्केटिंग करते रहेंगे और आज की से परेशान कल बोलेंगे हरा होता भी खराब हो गया तो पहाड़ी भी खराब हो गया गिर पैर भी बर्बाद हो गया सब बर्बाद हो गया फिर क्या रहेगा हमारा ऐसा कुछ भी नहीं होता आप मार्केटिंग करते रहेंगे पाकिस्तान से बाहर देखिए आप उन्होंने तो इतने बड़े बड़े सेटअप लगाए हैं कि जो हमारी तो समझे इतनी पहुंच भी नहीं है इतने बड़े सेटअप लगाने की उसके बावजूद हमसे सस्ता देते हैं यानी कि उनके तो पैसा हमसे तो कई गुना ऊपर होता है उसके बावजूद भी जब वो पाकिस्तान बेचते हैं तो हमसे सस्ता मिल जाता है जितने का हम यहाँ पर बेच रहे होते हैं तो अंदाजा लगाए वो प्रोडक्शन पे काम कर रहे हैं और हम लोग सिर्फ इसी चक्कर में रहते हैं कि एक दो का गुण और छक्का मारते हैं ऐसा नहीं होता भाई हर चीज की एक लिमिट होती है तो उस लिमिट में चले अगर लोग रेट नीचे आ रहे हैं आप भी अपने नीचे रेट लेकर आए और जिसको बेचना भाई उसको सपोर्ट क्या करें उसको बोले भाई कोई भी मसले मसाइले आप डिस्कस करना और अगर आपको पालना नहीं आता तो आप पूछे इसके दाने के बारे में कोई तो मसले मसाइल है आपको सपोर्ट करने के लिए बैठे हैं बाकी बर्स है जानदार चीज है मरना जीना तो साथ में लगा ही रहता है अच्छा दोस्तों लंबी वीडियो हो चुकी है बहुत ज्यादा फिर नहीं चल रहा दूसरी वीडियो में मिलेंगे अपने दोस्त अब्दुल वाजिद को इजाजत दीजिए और कोई बात कोई तो लगी हो तो माफी चाहता हूँ असला